दुष्यंत मेरा लाइफ का सबसे प्यारा फ्रेंड है, उससे क्यूट इंसान कोई नहीं है। आई कैन डेफिनेटली से दिस कि आशु इज वेरी वेरी लकी गर्ल, इतना प्यारा लड़का उसे मिला है। एक यंग बॉय से ही हैज इवॉल्व टू अ मैन नाउ एंड ही इज वन ऑफ अ ही इज अ जेम ऑफ अ पर्सन एंड शी वुड बी लाइक वेरी लकी टू हैव हिम इन लाइफ। सो ऑल द बेस्ट गाइस एंड यू टू लुक ग्रेट टुगेदर। या वेरी क्यूट, कांग्रेचुलेशन टू बोथ ऑफ यू, हैव हैप्पी मैरिड लाइफ। बोल मत जाना फिर होता है अक्सर ऐसा, अब शादी हो गई तो मेरी भूल। सो यार हम लोगों ने बहुत समझाया भाई, जितना बच सकता बच ले, बट स्टिल यार हेल्पलेस है हम लोग। हम लोग उसके आगे फ्यूचर के लिए बेस्ट विशेस देते हैं एंड वी आर ऑलवेज देयर एंड होपफुली या हैप्पी मैरिड लाइफ। मैं तो आगे के लिए दुआ कर सकती हूँ कि आगे की लाइफ अच्छी बीते, मैं अपनी देवरानी के साथ अच्छा ही वो करूँ। और डिक्की के बारे में बहुत कम टाइम बिताया मैंने उसके साथ, बट फिर भी जितना टाइम बिताया बहुत अच्छा, मतलब अच्छा रिलेशन है उसके साथ हमारा। और आगे के लिए हैप्पी मैरिड लाइफ नाउ। बचपन से ही काफ़ी ये टैलेंट रहा है, इसकी सोच, इसका काम, उसके विचार माता पिता के पक्ष में रहे हैं। हम आशा करते हैं कि आने वाले समय जिस अपने एक जीवन साथी को साथ लेकर के आया है, ये और ये दोनों माता पिता या परिवार या हमारा जो समाज है उस समाज को और विकास की तरफ ले जाने की हम इनसे पूरी उम्मीद करते हैं। जब इसका जन्म हुआ तो मैं बहुत, मतलब हमारी खुशियाँ दुगनी हो गई और साथ में मेरे को इतना प्राउड फील हुआ जब मैंने इसका पहली बार चेहरा देखा, मैं बोल ही नहीं सकती, क्या बताऊँ। भगवान इसको लंबी उम्र दे, इनकी जोड़ी हमेशा बनाए रखे और इतना कामयाबी दे कि दुनिया देखती रहे। थैंक यू। तर बिना मोहे चैन न आवे, धक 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 मारा जी घबरावे। तर बिना मोहे चैन न आवे, धक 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 मारा जी घबरावे। बोले बांसुरिया सुन ले सांवरिया, बोले बांसुरिया सुन ले सांवरिया।
सच कहूँ तो मुझे बिलीव नहीं हो रहा कि आज आशु की मतलब शादी करा दी हमने इस बच्ची की, लग नहीं रहा, छोटी है ना। ऑल द बेस्ट की बोल सकती हूँ, मतलब वो लड़ाइयाँ, वो झगड़े, वो प्यार, तो क्या ही बोलूँ। थोड़ा गुस्से वाले हैं, मैं थोड़ा काइंड नेचर के, वो जॉली नेचर के भी हैं, और आज मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगी, मैं इनके मुँह से सुनना चाहती हूँ क्योंकि बहुत कम एक्सप्रेस करते हैं अपनी फीलिंग्स। काफ़ी हमारी लाइफ में अप एंड डाउन्स आए हैं, बीच बीच में काफ़ी रिलेशन्स में इश्यूज़ हुए हैं, बट सिंस लास्ट ईयर we decided to spend our life together. So I wish हमारी life काफ़ी अच्छे life में हम एक दूसरे का काफ़ी ऐसे लड़ते झगड़ते हमारी life काफ़ी अच्छे जाए, हम एक दूसरे के साथ हमेशा हमेशा अच्छे से चट्टानों की तरह खड़े रहें। I love you. She is now my soulmate and I promise that life में जितने भी हमारे up and downs आएंगे we will be spending all this together momentum.